तो फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं पक्षियों का दिल 1 मिनट में कितनी बार धड़कता है और उनकी हड्डियां खोखली होती हैं, क्यों? तो अगर आप नहीं जानते तो हम कुछ इंटरेस्टिंग सा आपको बताने वाले हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर लेना। तो फ्रेंड्स, पक्षियों का दिल आराम करते समय प्रति मिनट 400 बार धड़कता है और जब वो उड़ान भरते हैं तो यह संख्या बढ़कर 1000 बीट प्रति मिनट तक चली जाती है। मानव शरीर के विपरीत पक्षियों की हड्डियां खोखली होती हैं। खोखली हड्डियां उन्हें उड़ने में मदद करती हैं, इसलिए फ्रेंड्स उनकी हड्डियां खोखली होती हैं। और सभी पक्षी उड़ नहीं सकते, जैसे कि इनमें शतुरमुर्ग, पेंगुइन और डोडो पक्षी भी शामिल है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करना फ्रेंड्स। थैंक यू।